1 ईयर बाइबल रीडिंग प्लान, 1 साल का बाइबल रीडिंग प्लान, मैथ्यू 8:28-9:1-17, जेनेसिस 27:28, 1 साल का बाइबल रीडिंग प्लान, मत्ती रचित सुसमाचार 8:28-9:1-17 और उत्पत्ति के 27:28। हम पढ़ेंगे इंग्लिश में, किंग्स जेम्स वर्शन में से, हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से। थैंक यू जीसस। शबियान तुखम्बा आजे हिके बर्रो खुत्ता ना माखा सिया लरहासा जेदोन इदोन इदान इखम रोखुल रखांत एके पे रिखे सियान दुरो रेदीन इल आहसा अजास खिन ब उरी खे तीन रह लबाखा से ए दिल एल लबाह असास खिन उरा हसा वहत आह लल्लाह से सिखत किन ब रुखा लरहासा रहत ए नमा होता लरहा दिर बहु खत नमा खा सियान दुगो बुरोखोस्ता। धन्यवाद करते हैं मेरे परमेश्वर पिता, तेरा वचन हमारे अंदर पूरी तरह से उतर कर आने के लिए हम विनती करते हैं, उसकी समझ हम प्राप्त करें। परमेश्वर के आत्मा तेरे अलावा ये संभव नहीं है, इसके लिए हम तेरी सहायता मांगते हैं। इस वचन की गहरी बात हमको समझ में आने दे और हम उस उजियाले को कभी खोने मत दे। हमारे अंदर से उसी को हम देख कर चलते हुए आगे बढ़ने के लिए हमें सहायता कर। नासरी यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। अमेन अमेन अमेन। हम पढ़ेंगे मैथ्यू 8:28 से पढ़ना शुरू करेंगे, किंग्स जेम्स वर्शन में से, फिर बाद में हम इसे हिंदी में पढ़ेंगे। एंड व्हेन ही वाज कम टू द अदर साइड ऑफ इन टू द कंट्री ऑफ द गिरगेसियंस देयर मेट हिम टू पोजेस्ड विद डेविल्स कमिंग आउट ऑफ द टॉम्ब्स एक्सीडिंग फियर्स सो दैट नो मैन माइट पास बाय दैट वे एंड बिहोल्ड दे क्राइड आउट सेइंग व्हाट हैव वी टू डू विद दी जीसस दाउ सन ऑफ गॉड आर्ट दाउ कम हीदर टू टॉर्मेंट अस बिफोर द टाइम And there was a good way off from them and herd of many swine feeding. So the devils besought him, saying, If thou cast us out, suffer us to go away into the herd of swine. And he said unto them, Go. And when they were come out, they went into the herd of swine. And behold, the whole herd of swine ran violently down a steep place into the sea and perished in the waters. And they that kept them fled and went their ways into the city and told everything and what was befallen to the possessed of the devils. And behold, the whole city came out to meet Jesus. And when they saw him, they besought him that he would depart out of their coasts. Chapter 9. Christ cureth the palsy, calleth Matthew, eateth with publicans and sinners, etc. First verse se padhenge, 17 verse tak. And he entered into a ship and passed over and came into his own city. And behold, they brought to him a man sick of the palsy, lying on a bed. And Jesus, seeing their faith, said unto the sick of the palsy, Son, be of good cheer, thy sins be forgiven thee. And behold, certain of the scribes said within themselves, This man blasphemeth. And Jesus, knowing their thoughts, said, Wherefore think ye evil in your hearts? For whether is easier to say, Thy sins be forgiven thee, or to say, Arise and walk? But that ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins, then saith he to the sick of the palsy, Arise,
take up thy bed and go unto thine house. And he arose and departed to his house. But when the multitudes saw it, they marveled and glorified God, which had given such power unto men. And as Jesus passed forth from thence, he saw a man named Matthew sitting at the receipt of custom, and he said unto him, Follow me. And he arose and followed him. And it came to pass, as Jesus sat at meat in the house, behold, many publicans and sinners came and sat down with him and his disciples. And when the Pharisees saw it, they said unto his disciples, Why eateth your master with publicans and sinners? But when Jesus heard that, he said unto them, They that be whole need not a physician, but they that are sick. But go ye and learn what that meaneth. I will have mercy and not sacrifice, for I am not come to call the righteous, but sinners to repentance. Then came to him the disciples of John, saying, Why do we and the Pharisees fast oft, but thy disciples fast not? And Jesus said unto them, Can the children of the bride chamber mourn as long as the bridegroom is with them? But the days will come when the bridegroom shall be taken from them, and then shall they fast. No man putteth a piece of new cloth unto an old garment, for that which is put in to fill it up taketh from the garment, and the rent is made worse. Neither do men put new wine into old bottles, else the bottles break, and the wine runneth out, and the bottles perish. But they put new wine into new bottles, and both are preserved. यही वचन हम हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से. रिदा निखंब ओसी लरहा अखाकिन बाओहरला रखा सियांदुरा रिदिन इखिम रिकुल रखांत आहश्र बेकसे खितकिन बिरहा लरबा का सियांदुरा दहतकिन बाओरहा खसी खितकिन बिरखे लरबा का सियांदुरा. धन्यवाद हो यीशु. मत्ती रचित सुसमाचार 28 अध्याय 8 अध्याय का 28 वचन से पढ़ते जाएंगे, 9 अध्याय का 1 वचन से 17 वचन तक. PSI बाइबल में से हम पढ़ेंगे 28 वचन से. दुष्ट आत्माग्रस्त मनुष्यों को चंगा करना. पहले 28 वचन से आगे. जब वह उस पार गदरेनियों के देश में पहुंचा, तो दो मनुष्य जिनमें दुष्ट आत्माएं थी कब्रों से निकलते हुए उसे मिले. वे इतने प्रचंड थे कि कोई उस मार्ग से जा नहीं सकता था. उन्होंने चिल्ला कर कहा, हे परमेश्वर के पुत्र, हमारा तुझसे क्या काम? क्या तू समय से पहले हमें दुख देने यहाँ आया है? उनसे कुछ दूर बहुत से सुअरों का एक झुंड चर रहा था. दुष्ट आत्माओं ने उससे यह कहकर विनती की, यदि तू हमें निकालता है तो सुअरों के झुंड में भेज दे. उसने उनसे कहा, जाओ. और वे निकलकर सुअरों में बैठ गई, और देखो सारा झुंड कड़ाड़े पर से झपट कर पानी में जा पड़ा और डूब मरा. उनके चरवाहे भागे और नगर में जाकर ये सब बातें और जिनमें दुष्ट आत्माएं थी उनका सारा हाल कह सुनाया. तब सारे नगर के लोग यीशु से भेंट करने को निकल आए और उसे देखकर विनती की कि हमारी सीमा से बाहर चला जा. लकवे के रोगी को चंगा करना. नौ अध्याय पहले वचन से 17 वचन तक पढ़ेंगे. फिर वह नाव पर चढ़कर पार गया और अपने नगर में आया, और देखो कई लोग लकवा के एक रोगी के खाट पर रखकर उसको पास लाए. यीशु ने उनका विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी से कहा, हे पुत्र, ढाढ़स बांध, तेरे पाप क्षमा हुए. इस पर कई शास्त्रियों ने सोचा, यह तो परमेश्वर की निंदा करता है. यीशु ने उनके मन की बातें जानकर कहा, तुम लोग अपने अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हो? सहज क्या है?
यह कहना तेरे पाप क्षमा हुए, या यह कहना उठ और चल फिर, परंतु इसलिए कि तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृथ्वी पर पाप क्षमा करने का अधिकार है। तब उसने लकवे के रोगी से कहा, उठ, अपनी खाट उठा और अपने घर चला जा। वह उठकर अपने घर चला गया। लोग यह देख कर डर गए और परमेश्वर की महिमा करने लगे, जिसने मनुष्य को ऐसा अधिकार दिया है। मत्ती का बुलाया जाना, 9 वचन से आगे। वहां से आगे बढ़कर यीशु ने मत्ती नामक एक मनुष्य को महसूल के चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। और वह उठकर उसके पीछे हो लिया। जब वह घर में भोजन करने के लिए बैठा, तो बहुत से महसूल लेने वाले और पापी आकर यीशु और उसके चेलों के साथ खाने बैठे। यह देखकर फरीसियों ने उसके चेलों से कहा, तुम्हारा गुरु महसूल लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाता है? यह सुनकर यीशु ने उनसे कहा, वैद्य भले चंगों के लिए नहीं, परंतु बीमारों के लिए आवश्यक है। इसलिए तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो, मैं बलिदान नहीं परंतु दया चाहता हूँ, क्योंकि मैं धर्मियों को नहीं परंतु पापियों को बुलाने आया हूँ। उपवास का प्रश्न, 14 वचन से आगे। तब यूहन्ना के चेलों ने उसके पास आकर कहा, क्या कारण है कि हम और फरीसी इतना उपवास करते हैं, पर तेरे चेले उपवास नहीं करते? 15 वचन से आगे, यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दूल्हा उनके साथ है शोक कर सकते हैं? पर वे दिन आएंगे जब दूल्हा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे। कोरे कपड़े का पैबंद पुराने वस्त्र पर कोई नहीं लगाता, क्योंकि वह पैबंद उस वस्त्र से कुछ और खींच लेता है और वह अधिक फट जाता है, और लोग नया दाखरस पुरानी मशकों में नहीं भरते हैं, क्योंकि ऐसा करने से मशकें फट जाती है और दाखरस बह जाता है और मशकें नष्ट हो जाती है, परंतु नया दाखरस नए मशकों में भरते हैं और वे दोनों बचे रहते हैं। थैंक यू जीसस। पिता परमेश्वर, इन वचनों में हमें फिट एंड फिक्स कर। ईश्वरीय रचना में हमको लेकर आ, डिवाइन ऑर्डरलीनेस में हमको लेकर आ। नासरी यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमेन, आमेन, आमेन।